अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मेरा नाम है मोहम्मद बुरहान। मुझे आलू की टिक्की खाने का दिल कर रहा था। सबसे पहले हमने आलू छील लिया है। अब हम आलू को मैश करेंगे। मम्मा ने सरन में कर दिया। हम आलू की टिक्की बनाने वाले हैं। हमारी टिक्की तैयार हो गई है। अभी हम खा के चेक कराते हैं कैसे बनी है। जमीन मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स बाद में बताएं हमारी टिक्की कैसे बनी है। अल्लाह हाफिज़।